हर किसी ने अपनी जिंदगी में कभी न कभी चिड़ियाघर की सैर तो की ही होगी। यहाँ कई जंगली जानवरों और पक्षियों की एक झलक पाने के लिए लोग घंटों इंतजार करने को भी तैयार रहते हैं। लेकिन कई बार कुछ लोग कुछ ऐसे हादसे का शिकार भी हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, कुछ दिल दहला देते हैं। हाल ही में एक ऐसा ही वीडियो लोगों के रोंगटे खड़े कर रहा है, जिसमें चिड़ियाघर घूमने आई एक महिला पर ऊंट ने हमला बोल दिया। वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि कैसे ऊंट ने महिला के सिर के बाल चबा डाले। दोस्तों, ऐसे ही वायरल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।